एसएम होमिओर यूट्यूब चैनल रे आपण मानक स्वागत। बंधुगण, बहुत लोकंकर कान रे एक प्रकार शब्द बेले बेले शुणा जाए। से वयस व्यक्ति मानकर जो मानकर स्नायुविक दुर्बलता थाए, बयस जनित दुर्बलता थाए, से तो स्वाभाविक शुणा जाए, किंतु केतक कम बयसर बालक बालिका मानक मध्य कानरे एभली अद्भुत शब्द सब शुणा जाए। से थंडा एक मुख्यतः दायी ए सब शब्द शुणा जारे। वयस्क व्यक्ति मानकर थंडा सह अन्यान्य शारीरिक त्रुटि रोला बेले छोट पिला मानकर ए थंडा ही केवल दायी। तेबे से मुक्ति पाइबाई केतोटी त्रुटिका चिकित्सा कहूँ मन रखु। नंबर 1, दैनिक मेथी द्वारा चा तैयारी करी दिन में 3 थर पीले यही शब्द आ कान को शुणा जीव नहीं। नंबर 2, दैनिक पियाज रस 2 टोपा करी उभय कान पकाइले भी एथुर उपकार पाइबे। नंबर 3, बंधाकोबीर रस सह 2 टोपा महू मिसाई दैनिक कान पकाइले और तुलारे कान सफा करिले यह भल हो। यह 1 मास पर्यंत व्यवहार करने को हबो। नंबर 4, रसुण को छेची तार रस को 2 टोपा करी प्रति कान दैनिक किछि दिन धरी पकाइले यही रोग भल हो जाए। तेबे एथिसह होमिओपैथिक मुलेन ऑयल को जदि 2 ରୁ 3 ठोपा करी कान पका भी प्रभुत लाभ आपन पाइबे। तासह लक्षण अनुजाई होमिओपैथीर अन्यान्य औषध दि जाए। तेबे ये आज टॉपिक। वीडियोटी आपण मानू केमिति लागिला मतामत देबे। आउ जदि चैनल को आज पर्यंत आमर सब्सक्राइब करना तेबे चैनल कड़े थिबा रेड कलर आइकन को क्लिक करी एवं परे बेल आइकन को क्लिक करी आम चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु एवं वीडियो गुड़िक तले कमेंट दिंतु। निज फ्रेंड सर्कल शेयर करूँ कहीं आपण मानकर शेयर फल आउ जो माने यही रोग उपर सब न जानी से रोग उपर विशेष भाव में जानवे, जद्वारा कि सेमानकर लाभ होगा संगे संगे आपण समाजर मंगल कामना करी आपण कल्याण होब। तेणु शेयर करने को आदौ भूलें। आज एतिकी रहुची। पुणी परवर्ती आउ गोटे शिक्षणीय वीडियो रे आउ किछि नुआ रोगर उपर विवरण नहीं मु आपन पाखु आसीबी। से पर्यंत विदाय दियंतु। नमस्कार, जय हिंद।